तो गर्लफ्रेंड एक ऐसी चीज है, चीज कहना थोड़ा सा गलत हो जाएगा, एक ऐसा रिलेशन है दुनिया में जो आपको जमीन से आसमान तक पहुंचा सकता है। क्योंकि लड़की अगर आपसे नहीं जुड़ी तो आपके ईगो का हर्ट हो जाएगा, तब भी आप कुछ करोगे, और जुड़ गई तो उसके लिए करना पड़ेगा। राधा अगर नहीं है तो कृष्ण कहाँ है? वाह, तो कृष्ण को अगर वजूद पैदा करना है, राधा को होना जरूरी है लाइफ। बहुत बढ़िया सर। तो गर्लफ्रेंड एक ऐसी चीज है, चीज कहना थोड़ा सा गलत हो जाएगा, एक ऐसा रिलेशन है दुनिया में